खांसी ठीक करने हेतु अनेक प्रयोग आपने सुने होंगे, किंतु किसी शास्त्रोक्त आयुर्वेदिक रेफरेंस को आपने सुना? नहीं सुना ना? चिंता मत करिए, नो प्रॉब्लम। आज हम ऐसे कुल 5 प्रयोग आयुर्वेद के रेफरेंस के साथ देखेंगे जो कि खांसी को जड़ से मिटाएंगे और साथ साथ वे सरल भी हैं। इसमें प्रयोग में आने वाली सभी वस्तुएं आपके रसोई घर किचन में से ही मिल जाएगी, तो बाहर भी जाने की आवश्यकता नहीं है। नमस्कार, मैं सारंग पटेल रामपुरा लाट गुजरात से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं नेचुरोपैथी एवं आयुर्वेद का अभ्यासी हूं। आज के सभी प्रयोग आयुर्वेद के योग रत्नाकर ग्रंथ में दिए गए हैं। आइए संस्कृत श्लोक के साथ ही देखते हैं। स्वरसं शृंगवेरस्य माक्षिकेण समन्वितं पाययेत् श्वासकासघ्नं प्रतिश्याय कफापहम्। आइए अब इसका अर्थ समझते हैं। शृंगवेर का अर्थ है अदरक। यह श्लोक में अदरक का रस लेने को बताया गया है। उसमें माक्षिक अर्थात मधु, शहद को मिलाने की बात की गई है। अदरक के रस में मधु को मिलाकर पीना है। इससे क्या होगा? तो कहते हैं श्वास कासघ्नम। श्वास रोग माने दमा एवं कास अर्थात खांसी, कफिंग को यह मिटाता है।